ये है माता जी, देखें पैर से टेढ़ी हैं और ये लग रहा है माता जी को कि मैं सीधा हूँ। और ये देखें कपिंग किया हूँ, इधर देखें ये गड्ढा बन रहा है और इस साइड में देखें ये नहीं बन रहा। देखें तो पूरी कमर टेढ़ी हो गई है माता जी का, देख सकते हैं आप लोग, लेकिन पता नहीं चल पा रहा है माता जी को। अभी मैं सीधा करूँगा इसे, इतना का अंतर है, देख सकते हैं आप लोग। अभी माता जी टेढ़ा बता रही होंगी, अपने आप को महसूस कर रही होंगी। यहाँ से देखें, ये देखें, ये देखें और ये